हेलो प्यारे बच्चों, स्वागत है आप सभी का हमारे एक नए वीडियो में। बच्चों, आज के इस वीडियो में आप सबको 2D शेप को कलर करके दिखाएंगे और इन रंगों के नाम बताएंगे। ये है हमारे कलर। क्या है बच्चों? कलर। बच्चों, आप सब वीडियो के लास्ट तक बने रहिएगा ताकि आप भी अच्छे से इन सभी 2D शेप को कलर करना सीख सकें। चलिए बच्चों, सबसे पहले जानते हैं कलर नेम। येलो कलर, येलो कलर। पैरट कलर, पैरट कलर। ये है ब्लू कलर, ब्लू कलर। ब्राउन कलर, ब्राउन कलर। रेड कलर, रेड कलर। ग्रीन कलर, ये है ग्रीन कलर। ये है 2D शेप। पहले हम ड्रॉ करेंगे और फिर इसके बाद कलर करेंगे। अपर एरो, ये है क्रॉस। क्या है किड्स? क्रॉस। ये है ऑक्टागन। ये क्या है किड्स? ट्राइपेजॉइड। सिलेंडर। हार्ट। बच्चों, कलर करते हैं। येलो कलर, येलो कलर। येलो कलर। येलो कलर। अपर एरो। पैरट कलर, पैरट कलर। यह है किड्स, यह है पैरट कलर। क्रॉस, यह है क्रॉस। ब्लू कलर, ब्लू कलर। यह है हमारा ब्लू कलर। ऑक्टागन। क्या है बच्चों? ऑक्टागन। ब्लू कलर, ऑक्टागन। यह है ब्राउन कलर, ब्राउन कलर। ब्राउन कलर।
ब्राउन कलर। ये है ब्राउन कलर। रेड कलर। रेड कलर। रेड कलर। सिलेंडर। ये है सिलेंडर। रेड कलर। ग्रीन कलर। ये है ग्रीन कलर। हार्ट। हार्ट। ये है ग्रीन कलर। हेलो किड्स, एक बार फिर से नाम जानते हैं। अपर एरो येलो कलर। क्रॉस वायलेट कलर। यह है ऑक्टागन ब्लू कलर। ट्राइपाजॉइड ब्राउन कलर। सिलेंडर रेड कलर। हार्ट ग्रीन कलर।